तो स्वागत है दोस्तों आज के हमारे नए ब्लॉग में। तो दोस्तों आज आए हैं हम नए लोकेशन पे, नए क्या है वही लोकेशन पे, लेकिन फर्स्ट टाइम हम कैंपिंग करने वाले हैं हमारे फार्म हाउस पे। चारों तरफ देखिए अंधेरे अंधेरे है। अभी हम 6 जन आए, दिखाओ भाई सबको, भाई लोग दिख रहे भाई है। बहुत अंधेरा है दोस्तों, लाइट बीट का कुछ सीन ही नहीं है। तो दोस्तों आज हम बनाने वाले यहाँ पर कैंप तो करने वाले, टेंट भी ऑर्डर किया था, टेंट का एक्सपीरियंस भी लेंगे फर्स्ट टाइम जीवन में। तो और फिश लाई है हमने, और फिश के साथ हमने लाई है चिकन। अभी वो बनाएंगे दोस्तों के साथ, और रात में फुल साउंड भी लाए, नाचेंगे बीचेंगे, फुल मस्ती करेंगे। तो बने रहिए ब्लॉग में, तो मिलते हैं आगे। दोस्तों ये देखिए हमने क्या लाए है, ये देखो ये फिश बनाने का प्लान है आज, और ये चिकन लाया है। ये देखो ये कांदा काट रहा है यहाँ पर, और हम बैठे हैं नीचे, अभी बनाएंगे, मैरिनेट करके रखेंगे। ये देखो सारे मसाले वसाले लाए, स्पेशल मसाला है, ये दही है, बहुत अच्छे तरीके से तैयारी की है दोस्तों। आज मजा आने वाला है, ये फर्स्ट एक्सपीरियंस है हमारा, और देखते हैं आगे क्या क्या होता है। डर तो लग रहा है, भूतों की बातें हो रही है थोड़ी थोड़ी। और ये देखो ये लाइट तो लग रही है। अब ये फिश भी हमें कौन सा फिश है भाई, कटला लाए है, और ये देखो ये चिकन लाए है। अभी देखते मिलते मैरिनेट करके आपको मिलते। तो दोस्तों अभी फिश मैरिनेट करके लेंगे हम। तो सबसे पहले ये देखो स्पेशल फिश का मसाला आता है, तो ये डालेंगे हम सबसे पहला, ये थोड़ी टेस्ट के लिए। थोड़ी गर्मी तो लग रही है दोस्तों यहाँ पर, हमें लगा था नहीं क्या हवा आएगी, लेकिन नहीं आ रही है। मुझे लगता है रात में आ सकती है। पानी दो। तो दोस्तों सारी तैयारी हो चुकी है, अभी चूल्हा जला लिया हमने। अभी देखो मिट्टी लगा लिया बर्तन को। अभी इसमें हम बनाने वाले पहले चिकन का सूप, क्योंकि भूख बहुत लगी है, और चिकन और राइस बनाने में बहुत टाइम लगेगा। किधर कुत्ता आया, हमें लगा कुछ तो और ही आया। ये देखो आग चमका रही है, देखो कैसे आग चमका रहा है। अभी हम बनाएंगे सूप, चिकन सूप। तो सबसे पहले ऑयल लेंगे, तो सबसे पहले प्याज लेंगे दोस्तों, हम प्याज फ्राई करेंगे। ये गरम तो हो चुका है। तो दोस्तों देखो नमक डाल लिया है, अभी इसमें डालेंगे थोड़ी हल्दी। तो दोस्तों अभी इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट थोड़ा, इतना बस हो गया। अभी डालेंगे इसमें चिकन, दोस्तों इसे देख अच्छे से फ्राई करेंगे। इसमें पानी, भाई टेस्ट दिख रहा है, टेस्ट कैसा हुआ है? नमक अच्छा है क्या भाई? नमक तो नहीं। तो दोस्तों अब हम करेंगे बारबेक्यू की तैयारी। जो फिश लाई थी उसे हम इस पे बारबेक्यू करेंगे। अभी स्टैंड पे रखते हैं सब सामान। ये कोयला, तो दोस्तों इसमें हम डालेंगे कपूर, क्योंकि इसमें थोड़ा डालेंगे ऑयल, क्योंकि जल्दी आँख पकड़ ले। डल गया, इसमें आग, मेरा हाथ ना जल जाए, तो दूर हो जाओ। तो दोस्तों ये देखिए अभी ग्रिल करने रख देंगे। ग्रिल करने रख दे रहे हम लोग। ये दूसरा वाला है, ये देखो फुल मस्त ये हुआ है। ये देखो भाई लोग, उसके अंदर डाल दो ये 1916। एक बार आपको सूप दिखा देता हूँ। सूप दिखाते हैं हम लोग अभी आपको कैसा हुआ है। बहुत मेहनत लगी है भाई लोग, बहुत गर्म है। ये देखिए, ये देखो भाई लोग कैसा हुआ है। एकदम आपने घर में भी खाया नहीं होगा ये। आपको एक पीस दिखाता हूँ तोड़ के।
तो देखिए ये देखो कैसा हुआ है, एकदम दानेदार, मतलब क्या बोलते इसे, चटकेदार हुआ है। चटकेदार और एकदम स्मूथ लग रहा है दोस्तों। खा टेस्ट करके देखा हमने, अभी वीडियो में भी टेस्ट करेंगे, दोस्तों को देंगे खाने के लिए। तो अभी तैयारी क्या करते, अभी इसे करते, फिश देखते जरा। अभी फिश के ऊपर ध्यान देते हैं क्योंकि वो भी इम्पोर्टेंट है। एक फिश है अभी, देखो पीछे गिर गया है, देखो पूरी मिट्टी लगी है। अभी इसे फेंक देंगे। अभी एक ही मछली बच चुकी है, अच्छा और दो लाए। ये देखो इसके बड़े से मछली गिर गई। फिश हो गया है ये पूरा प्रॉपर तरीके से, ये ना क्या फ्राई हो चुका है, मतलब तंदूरी। और ये देखो ये खा लिया थोड़ा। अभी थोड़ा टेस्ट करके देखते हैं हम। थोड़ा प्याज लेंगे और एक अच्छे से टुकड़ा लेंगे। ये देखो कितने अच्छे जगह से हो चुका है, एक नंबर दोस्तों, माँ कसम। देखो भाई कैसे लग रहा है, ये देखो भाई लोग, माँ कसम, माँ कसम हुआ है बहुत दोस्तों, माँ कसम झूठ नहीं बोल रहे, हमने बनाया इसलिए नहीं बोल रहे। तू देख खा के भाई, आप खा के इधर आ जाओ खाने। कैसे लग रहा है देखो, सच बोलो, माँ कसम, माँ कसम बहुत क्वालिटी। तो ये तो नहीं खाता दोस्तों, खा के देखो भाई। तुम भी नहीं खाते? जाओ घर पे। अरे क्या पाए ना वीर भाई, माँ कसम बोल रहा हूँ, बहुत खतरनाक हुआ है, बहुत मुंह में डालते हैं ना कि मेल्ट हो रहा है भाई। हाँ बहुत, इसे डायरेक्टली ये हो रहा है, मेल्ट हो रहा है डायरेक्टली। दोस्तों खाता हूँ फिर मिलता हूँ। अभी ये भी लपेटना है, अभी पता नहीं था ये दोनों खाते नहीं। अभी देखते, अभी नहीं, प्याज लो ना भाई, प्याज के साथ खा के देखो। माँ कसम प्याज के साथ, प्याज लो उसके ऊपर ये डालो। रुको भाई लोग, अभी टेस्ट करो। माँ कसम बहुत, मतलब बहुत खतरनाक हुआ है। प्याज के साथ क्या लग रहा है, बहुत मतलब नहीं क्या मुंह में, नहीं क्या इतना लजीज टेस्ट आ गई ना, नहीं क्या मुंह ऐसा ये हो रहा है, क्या बोलते उसे, ट्विस्ट हो रहा है, टंग ट्विस्ट हो रही है मेरी। तो खा के मिलता हूँ आपको, ये खा के। अभी देखो तो भाई लोग सूप टेस्ट करेंगे। ये देखो सूप टेस्ट कर रहा हूँ, करो भाई। माँ कसम बहुत खतरनाक हुआ है, घर पे भी नहीं बनाया अभी तक ये। जो ऑथेंटिक टेस्ट आई ना दोस्तों, वो सब ने क्या, वो इस पे की ना चूल्हे पे, इसलिए आई है। अभी मैं पी के देखता हूँ। ये देखो ये तो मैं लोगों को बनाते हुए इसको दे इसको और पैक लगा मशीन पे। बहुत राहत मिल रही है इसे, जन्नत। देख भाई, तो दोस्तों अभी राइस बनेंगे थोड़ा अलग टाइम में। तो प्याज, तेजपत्ता, एक हरी मिर्ची 2 और लवंग और थोड़े खड़े मसाले डाले दोस्तों। अभी इसे अच्छे से फ्राई करेंगे हम। तो थोड़ा पानी डालेंगे दोस्तों, इसमें डाल दो पूरा। तो दोस्तों देखो पानी को उबाल आ चुकी है, अभी हम डालेंगे इसमें राइस। ये देखो भाई लोग, राइस देखो, नींबू है, पानी थोड़ा ज़्यादा हो गया। नहीं बराबर है, उसका लेवल में चाहिए तभी वो बनेगा। तो दोस्तों अभी हम बनाने जा रहे हैं ग्रेवी। अभी इसमें डाला है प्याज और टमाटर। अभी इसे अच्छे तरीके से बारीक करेंगे, मतलब पका लेंगे पूरा। आग बढ़ा दी भाई, नींबू भी। तो दोस्तों अभी ग्रेवी बनाने के लिए सबसे पहले हम डालेंगे चिकन मसाला। ये देखो अभी दूसरा मसाला डालेंगे, बादशाह का है ये बादशाह का मसाला है। इसमें डालेंगे कोरिएंडर पाउडर, मतलब धना का पाउडर। धना पाउडर 1 टीस्पून दही ला भाई। इसमें थोड़ा ही डालेंगे क्योंकि बाकी भी मसाले है। थोड़ा लाल मिर्ची, गरम मसाला है थोड़ा। इतना थोड़ा बस हो गया, ये रख दो। और डालो। अभी ये देखो कस्तूरी मेथी, उज्जी थोड़ी डालेंगे दोस्तों। ए भाई वो ला रहे, वो सूप ला ना, सूपला भाई, सूपला। सूप और चिकन के पीस ले क्या डाल रहा हूँ। एक नंबर। ये देखो क्या ग्रेवी हुई है। अभी चिकन के पीस भी लेके आओ भाई। अरे भाई दूर। आहा, आप क्या पीस गए, बहुत खतरनाक।
नाकत चाललंय. ये देख सकते हो टेक्सचर इसका. उसमें थोड़ा रसम भी डाल रहा हूँ अभी, थोड़ा बहुत रह गया है वो रसम. तो दोस्तों अभी हो चुका है सारा. अभी हम सर्व करेंगे. तुम दोनों इसमें खाओ. हाँ भाई, हाँ हम इसका भाई. खाएंगे. हम दोनों का प्यारा. ओजी ओजी तो दोस्तों ये देख सकते हैं. रस्सा. आहा आहा हा. एक नंबर. हम दो जन इधर पीस डाल दो. अभी कर अभी लो भाई. हम टेस्ट करके देखते हैं कैसे लगता कर लो है. भाई. भाई बहुत बढ़िया बना है. आप खा लो भाई. देखो अभी देखो बहुत गर्म है. माँ कसम क्या रसम हुआ है. तुम उससे नहीं बोल आप रहे खाओ. हो, आपको जो देख रहे हैं गाइस आपले. एक नंबर. नींबू है क्या भाई? ना आपला लिंबू नहीं काटा तूने. नींबू काटो जरा भाई. इधर तो जरा थोड़ा. देखो अभी मैं मेरे स्टाइल में खाऊंगा. थोड़ा ये साइड को कोरने में लगा तू. भाई बहुत छुरी गर्म दो है. ना भाई. नहीं है सूरी. मैं बोला रहता था अच्छी बात मेरे को. छुरी दे दो बस. वाह. भाई बहुत बढ़िया बने. बढ़िया बढ़िया. अभी दोस्तों आपको तो दोस्तों रात के 2 बजे है और हम खेल रहे हैं अभी कार्ड्स. और वो जड़ तो डर गया. अभी सीन हुआ था बहुत. उसको बहुत डरा है. हमने हेडफोन लगा के सो गए. ये कार्ड्स खेलेंगे. काय खायचं. तो दोस्तों अभी बजे 4. कोई सोया नहीं. अभी घर जाने की प्लानिंग चल रही है. गाइस देखिए पत्थर जाम. अभी ये देखते हैं कितने बजे. अरे इसका फोन क्या स्विच ऑफ है क्या? रुको ये देखो दिख रहा है क्या? 4 बजे. यहाँ पे तैयारी चालू है. सोए तो कुछ नहीं. गेम वेम खेले मस्ती की. अभी घर जाके सीधा सोएंगे. ये देखो कष्ट ले रहे कल रात के खाने का. करेंगे टेंट पैक. अभी मिलते जरा. बहुत ही नींद भरी आंखों में. ये निकल चुके हैं लोकेशन से अपने कैंपिंग से. देखो 5 बज रहे यहाँ पर देख सकते हैं आप. 5-10 बज रहे. ये देखो चांद भी अभी भी सोए नहीं. लेकिन हमारे देखो मेरे पूरे आँख सूझ गई है. अभी क्या बोलूँ 2 दिन से नींद नहीं है. अब ये लोग गेट बंद कर रहे हैं यहाँ पर. अभी जाएंगे सीधा घर पे. कैंपिंग तो क्या ही की. अभी ये भाई को ऑफिस जाना है इसलिए अभी निकलना पड़ रहा है हमें. अगली बार अगले लोकेशन में मिलते. चलो यहीं पे आखिरी ब्लॉग अपना खत्म होता है.